हेलो एंड वेलकम दोस्तों, गुड मॉर्निंग, जय श्री राम। कैसे हो आप सब लोग? तो स्वागत है आपका हमारे एक और वीडियो में। तो आज का भी दिन कुछ खास है नहीं, वैसे हमेशा की तरह आज भी है। तो चलते हैं सबसे पहले आकाश के पास, आकाश से मिलवाते हैं। फिर उसके बाद चलेंगे मोनू के पास, फिर मोनू से भी मिलवाएंगे, फिर देखते हैं काम क्या है आज। तो चलते हैं सीधा उन्हीं के पास और मिलते हैं उन्हीं के पास फिर से। हम आ चुके हैं बाईपास आकाश भाई से मिलने। आकाश अभी चाय पिलाया है, अभी पीछे गया है पेमेंट करने के लिए। आकाश आता है, उससे भी मिलवाते हैं आपको। फिर अभी मोनू को भी फ़ोन करते हैं, कहाँ है वो। ये हमारे आकाश, कहाँ चलना है? मोनू को फ़ोन करो, देखो कहाँ पे है। ओ ऑफिस पे कब आओगे? बाईपास पे कब तक आओगे? थोड़ा देर में आओ, फिर घर ही पे मिलेंगे, कुछ काम है। घर ही पे आना ना, मुझे काम है यार। घर पे कि हमसे? अरे तुमसे काम है, घर पे आना। हाँ आओ, यहीं साथ में ही है। आया था हमी को लेने यहाँ पे। ठीक है आओ। तो अभी चलते हैं घर, मोनू भाई से है काम। मिलने के बाद आपको मिलवाते हैं मोनू भाई से। अब वापस से आ चुके हैं घर आकाश से मिलने के बाद। आकाश ने छोड़ दिया है घर, अब इंतज़ार है मोनू का। मोनू से कुछ काम है, उसके साथ जाना है मार्केट। उसी का इंतज़ार है। 2 बार फ़ोन कर चुका हूँ तब से यही कह रहा है आ ही रहा हूँ, बट अभी तक आया नहीं है। वो आए फिर उससे भी मिलवाते हैं आपको आज। उसके बाद चलते हैं मार्केट की तरफ, काम ख़त्म करते हैं, उसके बाद मिलेंगे आपसे। अभी खाना भी नहीं खाया है, मार्केट का काम ख़त्म करके ही खाना खाएंगे। ये देखो गाइस, कौन आ गया। मार्केट चलने के लिए बोल रहे थे। मार्केट आकाश, चलते हैं गाइस आकाश के घर। सीधे सीधे रोड चला जाता है, ये अपना घर। स्कूल में बच्चों को देखते हुए। और ये हमारे ठेकेदार मोनू भाई छत का मुआवजा लेते हुए, कहाँ तक सूखा है कहाँ तक नहीं। और ये लेबर लोग काम करते हुए। सूख तो गया है यार लगभग। खेत ही खेत, हरियाली ही हरियाली। ये मोनू भाई की धन्नो। चलो कपड़ा निकाल लो। क्या है तुम्हारा नाम? ऋषिका है, चलो ठीक है। मिर्च। तो फाइनली मार्केट का काम हो चुका है पूरा। मोनू की स्कूटी तो मैं ले आया हूँ, ये देखो। अब चलते हैं नहाने, नहा धो के होंगे सेट। उसके बाद से फिर चलते हैं फिर से मार्केट में। आकाश को जाना है बाइक सर्विस करवाने के लिए, उसको वहाँ पहुँचाएंगे। उसके बाद देखते हैं आगे क्या क्या काम रहता है। तो अब नहा धो के हो चुके हैं एकदम से सेट। अब चलना है मार्केट, क्योंकि आकाश को करवाना है बाइक की सर्विस और मुझे मार्केट में लेना है कुछ सामान। तो चलते हैं आकाश के साथ उसकी बाइक सर्विस करवाने। मिलते हैं अब आकाश से। चल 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 चल, गाड़ी स्टार्ट कर। चल चल। तो नहा धो के सेट होने के बाद हम आ चुके हैं, कहाँ आए हैं? हाँ, हीरो बाइक के शोरूम में आकाश भाई के बाइक का सर्विस करवाने, जो कि हमारी नौतनवा में पड़ता है। अभी नंबर लगा है, हम लोग को यहाँ पे वेटिंग में बैठा दिया गया है। इस सर्विस में भी नंबर लग जाता है यहाँ पे। ये हमारे बाइक के ऑनर जिनको बाइक की सर्विस करवानी है, और वो बाइक की सर्विस हो रही है। अभी अपना नंबर आया नहीं है, हमारी बाइक बाहर खड़ी है। अगर आप देख पा रहे हैं तो वो खड़ी है वहाँ पे। ये हमारा चश्मा। अरे वाह, ऐसा सस्ता मोबाइल हमें भी दिला दो भाई कहीं से। पूरा खाली पड़ा है गाइस, कोई नहीं है यार। ये टीवी है, पता नहीं ये भी चलता है कि नहीं चलता है। इसमें तो तुम दिख रहे हो यार। अरे ब्लैक एंड वाइट आकाश। चलो कोई बात नहीं, ये भैया जा रहे हैं गाइस जो सर्विस करेंगे। ये एसी है गाइस, लेकिन चल नहीं रहा है।
जब आप भविष्य बता नहीं सकते तो इसे सुरक्षित कर ले, ब्लैक मैजिक से दूर रहें गाइस। और एक और चीज़ गाइस, इसे पढ़ लें और अपनी गाड़ी की सर्विस घर पे ही कर लें। सर्विस कार्य हेतु। इसकी एक टांग निकाल दी गई है। मेरी एक टांग नकली है, मैं हॉकी का बहुत बड़ा खिलाड़ी था। अभी ये कुछ देर में हो जाएगा कंप्लीट। तो गाड़ी सर्विस का काम हो चुका है पूरा। 705 का बिल बना। लो सुना क्या, ये भी मेरी गलती है। नहीं भाई मेरी गलती है। नहीं मेरी गलती है। नहीं बाबा नहीं, मेरी गलती है यार। नहीं भाई साहब मेरी गलती है। मेरी गलती है ना। इसमें था इंजन ऑयल और फिल्टर और सर्विस चार्ज बस। बाकी अभी गया है सर वहाँ पे टेस्ट ड्राइव के लिए। किधर गया? उधर गया टेस्ट ड्राइव के लिए, वो लेके आए। फिर चलते हैं घर। ये रहा जहाँ पे हम सर्विस करवाने आए थे। भाई सभी भी इंतज़ार ही कर रहे हैं। गाड़ी लेकर गया टेस्ट ड्राइव के लिए, अभी तक आया ही नहीं। पता नहीं आएगा अभी कि नहीं आएगा, देखते हैं कब तक आता है। स्मार्ट लग रहा है यार। चुप, बिल्कुल चुप। हिम्मत कैसे हुई तेरी मुंह खोलने की? आ गया गाइस, गाड़ी लेके आ गया फाइनली आ गया। ये रहा, ठीक है। ले लो आकाश, चलो। रख लो उसको। खुश अब करना फुल अभी 12,300 बा 1200 अब 3,000 जान लगू, हम जोड़ लें 3,000 में ऐड कर। अब 3,000 पे सर्विस होगा। तो हमारे का काम ख़त्म करके और आकाश की बाइक की सर्विस करवा के वापस से आ चुके हैं घर। अब खाते हैं खाना, उसके बाद बताते हैं आपको आगे का सीन क्या रहेगा। तब तक के लिए ऐसे ही बने रहे हमेशा की तरह। ये भी ठीक है। तो गाइस सब हो रहा है जिम जाने का टाइम और अंधेरा भी हो रहा है। इसी के साथ करते हैं इस वीडियो को यहीं पे ख़त्म, क्योंकि अंधेरे के बाद फेस थोड़ी ना दिखता है। अगले वीडियो तक के लिए ऐसे ही बने रहें और तब तक के लिए जय श्री राम।